को उम्मीद करते हैं सब व्यूवर्स ठीक ठाक होंगे। तो आज अब हम वीडियो बनाने जा रहे हैं, वो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने जा रही है। तो जो दोस्त इस वीडियो से फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो कुछ दोस्त ऐसे करते हैं कि मुकम्मल वीडियो वॉच नहीं करते, स्किप करके वीडियो वॉच करते, जिसकी वजह से वो मुकम्मल फ़ायदा नहीं उठा सकते वीडियो से। तो वीडियो को मुकम्मल वॉच किया करें। वीडियो को मुकम्मल वॉच करेंगे तो आप वीडियो से मुकम्मल फ़ायदा हासिल कर सकेंगे और प्रॉपर आपको बात समझ आ जाएगी। कुछ लोग वीडियो स्किप कर करके देखते हैं तो उनको मुकम्मल बात का पता नहीं लग सकता कि क्या करना है। तो आज हम बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाने जा रहे हैं, तो वीडियो को एंड तक देखें और जो लोग चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर दें और लाइक कर दें। तो आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं वो ये है कि हमने अपने लव बर्ड्स के पेयर से ब्रीड कैसे लेनी है। जिन लोगों के ब्रीडर पेयर और जिन्होंने भी न्यू पेयर लगाए हैं ब्रीड नहीं कर रहे, कुछ लोगों को ये मसला आ रहा है कि उनके ब्रीडर पेयर ब्रीड नहीं कर रहे, तो ये किस वजह से ब्रीड नहीं कर रहे, तो ये आज हम सारी बात करेंगे और उनको किस तरह ब्रीड कराना है। लोगों के काफ़ी लोगों का ये मसला है कि उनके ब्रीडर्स पिछले साल के अच्छी ब्रीड करते हुए पेयर इस साल ब्रीड नहीं कर रहे, तो ये क्या मसला है आ रहा है और हमने इस मसले का कैसे हल निकालना है, कैसे अच्छी ब्रीड लेनी है, तो ये आज हम इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। तो मुकम्मल फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक लाजमी वॉच करें और आपको वीडियो अच्छी लगे तो कमेंट कर दिया करें और लाइक कर दिया करें, और न्यू लोग जो आए चैनल पर सब्सक्राइब कर दें। तो अपने आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं कि हमने कैसे अपने बर्ड्स को ब्रीड पे लाना है और उनसे अच्छी ब्रीड किस तरह लेनी है। तो चलें जी, सबसे पहली बात करते हैं कि हमारे पेयर ब्रीड क्यों नहीं कर रहे, क्या वजह है वो हमने चेक करनी है कि पेयर किस वजह से डिस्टर्ब हो रहे हैं और क्यों नहीं ब्रीड कर रहे हैं। उनको कोई मसला है, कोई चीज़ उनको तंग करे जिसकी वजह से कहीं साथ वाला पेयर उनके साथ जो पेयर है वो तो उनको डिस्टर्ब नहीं कर रहा, या कोई ऐसी चीज़ चूहा वगैरह छिपकली वगैरह तो नहीं है हमारे शेड में जो उनको तंग कर रही है और वो उसकी डर की वजह से ब्रीड नहीं कर रहे। तो सबसे पहले हमने ये चीज़ें चेक करनी है कि पेयर की क्या मसला आ रहा है, क्या वजह कि वो ब्रीड नहीं कर रहा। अगर तो सब कुछ सेट है, कोई भी चीज़ नहीं है शेड में, कोई चूहा वगैरह, कोई छिपकली, कोई ऐसी मसला नहीं है, ना कोई उसको साथ पैर तंग कर रहा है, वो ओके है, तो वो क्यों नहीं ब्रीड कर रहा। सबसे पहले ये चेक कर लेना है कि वो पेयर उस केज में रिलैक्स है, अच्छा फील कर रहा है। अगर वो उधर नहीं सही फील कर रहा तो उसकी जगह चेंज करके चेक करें, उसको दूसरे केज में शिफ्ट करें, दूसरी जगह पे शिफ्ट करें ताकि वहाँ पर वो उसको अच्छा माहौल मिले और ब्रीड करे। सबसे पहले तो आपने ये करके देखना है कि वो कंफर्टेबल फ़ील करें उस जगह पे। अगर वो कंफर्टेबल फ़ील करें तो फिर वो क्यों नहीं ब्रीड करें। तो अगली बात आपने ये देखनी है कि वो क्या मेल फीमेल कन्फर्म है, दोनों मेल तो नहीं है या दोनों फीमेल तो नहीं है, तो आपने ये कन्फर्म करना है कि वो मेल फीमेल कन्फर्म होने चाहिए, तो फिर ही वो ब्रीड करेंगे। और अगर आपके पास डीएनए तो अच्छी बात है, अगर डीएनए नहीं है तो फिर आपको अगर समझ नहीं आ रही तो आप किसी को दिखा सकते हैं, उनसे चेक करवा सकते हैं कि ये चेक करके हमें बता दें मेल है फीमेल है, वरना बेस्ट हाल ये है कि उसका डीएनए करा के चेक कर लेंगे मेल फीमेल कन्फर्म है। अगर वो मेल फीमेल भी कन्फर्म है, पेयर ओके है, रिलैक्स फील कर रहा है, जगह पे कोई चीज़ उनको तंग नहीं कर रही, तो फिर अगला क्या मसला है वो हमें चेक करना है। तो मेल फीमेल भी कन्फर्म है, अगर डीएनए हमने करा लिया, सब कुछ होके जा रहा है, तो अगला क्या मसला है पहले हमने वो चेक करना है कि क्या इनकी डाइट में प्रॉब्लम है या कोई और प्रॉब्लम है जिसकी वजह से ब्रीड नहीं कर रहे। तो हमने सबसे पहले वो मसला चेक कर लेना है। तो हमने ये चेक करना है अगर मेल भी कन्फर्म है फीमेल भी कन्फर्म, तो क्या वो पेयर बाउंड है, वो पेयर आपस में लगा हुआ है और एक दूसरे को फीड करवा रहा है। अगर तो वो पेयर बाउंड नहीं है तो वो आप उसे ब्रीड नहीं चाह रहे तो ब्रीड नहीं करेगा। तो उस पेयर को बाउंड किस तरह करना है, किस तरह उसका पेयर लगाना है, तो वो अब सबसे पहले आपको बताते हैं। अगर आपका मेल फीमेल का पेयर नहीं लग रहा और मसला ये आता है कि मेल फीमेल से डर होते हैं, फीमेल मेल को मारती हैं जब हम उनको न्यू पेयर लगाते हैं और छोड़ते हैं, तो वो उसको मारती हैं जिसकी वजह से वो ब्रीड नहीं कर रहे होते। हमने सबसे पहले ये काम करना है कि जिस केज में उनसे ब्रीड लेनी है हमने उस केज में मेल को छोड़ देना है और फीमेल को अलग कर लेना है, किसी और के पिंजरे में थोड़े दिन के लिए रख लेना है। मेल को उधर 15 दिन के लिए अलहदा रखना है और फीमेल को किसी और जगह पे 15 दिन के लिए अलहदा रखना है। उनको उधर विटामिन वगैरह उनके मुकम्मल करने हैं, विटामिन कैल्शियम उनको डालनी है उन 15 दिनों में, वो उनको मुकम्मल करनी है। और जो भी विटामिन का कोर्स होता है मल्टीविटामिन का वो करवाना है, दोनों को अलग अलग। और मेल को जिस केज में ब्रीड लेनी है मेल को उसमें छोड़ दें और फीमेल को कोई अलग छोड़ दें। जैसे ही 15 दिन गुजर जाएंगे तो आपने फिर फीमेल को मेल के साथ शिफ्ट कर देना है। जिस केज में मेल है उधर फीमेल को शिफ्ट करना है। ये गलती नहीं करनी कि जिस केज में फ़ीमेल है उधर मेल को शिफ्ट कर दिया।
फीमेल को मेल के साथ छोड़ना है। तो जैसे अगर वो तकरीबन 6 से 7 दिन या तकरीबन 1.5 हफ्ता लेंगे और उनका पेयर बाउंड हो जाएगा। अगर ये सब कुछ करने से भी पेयर नहीं लग रहा तो हमने ये करना है कि मेल फीमेल को चेंज करके देख लें। मतलब अगर उसके साथ कोई और फीमेल मेल के साथ छोड़ के चेक कर लें, क्योंकि कुछ पेयर ऐसे और होते हैं जो आपस में ब्रीड नहीं कर रहे होते, उनको मसला आ रहा था। तो फिर आखिरी हाल उनका ये होता है कि उसकी फ़ीमेल चेंज करके देख लें या मेल उसके साथ दूसरा लगा के चेक कर लें। तो अगर ऐसे वो ब्रीड कर लें, अगर ऐसे पेयर लगा हुआ है और जो बात आती है कि पिछले साल के ब्रीडर पेयर ब्रीड नहीं कर रहे, तो सबसे पहले हमने उनको कैल्शियम की कमी उनकी पूरी करनी है। फीमेल्स कैल्शियम की कमी या बाकी मामलात की वजह से वो ब्रीड नहीं कर रही होती, तो उनको सबसे पहले हमने कैल्शियम की उनकी ब्लॉक लगाना है और बाकी कैल्शियम पी सिरप मिलता है वो हमने उनको तकरीबन हफ्ता एक डालना है और उनकी कैल्शियम की कमी पूरी करनी है। और फिर उनको हमने ये करना है कि एवियन है एक कैप्सूल, वो मिलता है ये किसी भी मेडिकल स्टोर से। एक एवियन के आप कैप्सूल ले लें, 3 कैप्सूल ले लें और उसको पिन के साथ उसमें सुराख कर लें, होल कर लें। एक ड्रॉप आपने हर बर्ड को वो डाल देना है, एक ड्रॉप हर बर्ड को आपने वो डालना है। मतलब जो पेयर ब्रीड नहीं कर रहे, मेल फीमेल दोनों को एक ड्रॉप पिला देना है। सही पानी में नहीं डालना, डायरेक्ट उसको पिलाना है। तो ये 3 बर्ड्स को एक एवियन को कैप्सूल आता है, तो आपने ये 3 बर्ड्स को पिलाना है और ये आपने तकरीबन 5 से 6 दिन ये काम करना है और फिर आपने पेयर को छोड़ देना है। इंशाल्लाह वो ब्रीड कर लेगा। और ब्रीड किए ऐसे पेयर, एक पेयर मेरा भी था जो मसला आ रहा था, उसको ये मैंने किया तो वो ब्रीड पे आ गया और उसने एग्स वगैरह दिए और अब इसके चिक्स भी हैच हो गए हैं। तो ये काम करके आप चेक करें। बाकी अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है, इन्फॉर्मेटिव लगी है, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन के बटन को लाजमी दबाएँ। और ऐसी इन्फॉर्मेटिव और मज़ेदार वीडियो आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। और आप कमेंट करके ये भी लाजमी बता दें कि आपको और क्या मसला आ रहा है, ताकि हम अगली वीडियो उस पर बना सकें। अल्लाह।